अल्फाज की दुनिया के दोस्तों, मैं ममता तिवारी, एक कवि, लेखक, समाज सेवी, व्याख्याता, यूट्यूबर, इंस्टा पे 13-14 किताबों के साथ एक डायरी, 2 आलेखों का संग्रह लिए एक माँ, एक हमसफ़र, दोस्त, मददगार, बाहें फैलाकर अपनी दुनिया में आपका स्वागत करते रोज़ पूछती हूँ, और क्या कह रही है ज़िंदगी। रेत पे लिखे नाम आंधी के गुबार में कहीं खो जाएंगे, किताबों से झांकते शरारती अक्षर ही बस याद रह जाएंगे। तो क्या कह रही है ज़िंदगी में आज मैं आप सबके साथ सरगोशियाँ करने निकली हूँ। जी हाँ, ये मेरी पुस्तक है सरगोशियाँ। आज मैं इसमें से पढ़ के आपको कुछ सुनाना चाहती हूँ। देखिए, मैं किसी रवायत की अनुयायी नहीं हूँ। कभी काफ़िया नहीं मिलता, कभी मीटर से बाहर हो जाती हूँ। नहीं हूँ मैं व्यवस्थित किस्म की पोएट। जब ज़िंदगी एकदम संतुलित ना हो तो आप उसे कविताओं, कहानियों में कैसे व्यवस्थित दिखा सकते हैं। फिर ये तो झूठ होगा ना। सिर्फ छपने के लिए उन शब्दों को उठाकर एक के बाद दूसरी लाइन में शिफ्ट कर दिया। क्या वाकई में ज़िंदगी में जो रिश्ता हमें रास नहीं आता, अपनी मर्ज़ी से हम उसे इधर से उधर शिफ्ट कर देते हैं आसानी से? नहीं ना। तो आप मुझे मेरी टूटी फूटी बेतरतीब कविताओं के साथ स्वीकार करें। तो हुआ यूँ कि मेरी एक किताब निकली थी, यूँ भी कभी कभी। बस उसके बाद बेसाख्ता कलम उठी और कागज़ पर सरपट दौड़ने लगी। उम्र का तकाजा था, शायद सोच की बंदिशों से आज़ादी की नज़्म के विषय कुछ आध्यात्मिक, सूफियाना, उम्र दराज हो उठे। अब जबकि आईना देखने की अवधि बढ़ने लगी, खूबसूरती निहारने के लिए नहीं, बल्कि बालों में चांदी के तार ढूंढने के लिए। कभी चेहरे पर आई लकीरों को गिनने के लिए, तो कभी दांतों की मजबूती परखने के लिए। नज़्मों ने बड़ी शालीनता से अपना स्वरूप बदल लिया। हाँ, मोहब्बत बरकरार रही, मोह ख़त्म सा हुआ। तो चलिए कुदरत की मोहब्बत की तलाश में बिना किसी पूर्व नियोजित योजना के अक्षरों की रेलगाड़ी में हो सवार उस निराकार व्यक्तित्व से करने सरगोशियाँ। अपनी ही लेखनी के बारे में बताती हूँ। मन मलंग, सोच पतंग, अनंत सागर, साथी आखर, बंदिशों से जुदा, मिजाज अलहदा। मन मलंग, सोच पतंग, अनंत सागर, साथी आखर, बंदिशों से जुदा, मिजाज अलहदा। सुन पीड़ितों की पुकार, की तेज़ कलम धार, हुई प्रश्नों की बौछार, पर किया मौन प्रहार, है ला इलाज रण, फिर भी लिया प्रण। बिखेरती तथ्य, लिखती अक्षर सत्य, स्याही कलश अक्षय, बस यही इसका परिचय। तो ये थी मेरी लेखनी पे बात। दर्द की शमें जलाएं यूं कि रोशनी हो जाए, इतना मुस्कुराएं कि ज़िंदगी हो जाए। हम क्यों खोजें ज़िंदगी के मायने हरदम? हम क्यों खोजें ज़िंदगी के मायने हरदम? क्यों वक्त ज़ाया करें इस बेकार बात पे? क्यों चाहिए हर बार जीने की वजह हमें? कभी कभी बेवजह भी तो जी के देखें। समंदर की छाती पे झूलें, खिड़की से हाथ निकाल आसमां छू लें, नदियों की गहराई नापें, सर्दियों में सिगड़ी तापें, घने जंगलों में पेड़ों से करे सरगोशी, ज़ोर से चीख कर तोड़ दें मन की खामोशी, सुने पुकारे बाहें फैलाते पहाड़ों की, कैद करें तस्वीर खूबसूरत नज़ारों की, करें महसूस अंधेरे में झींगुर की झुनझुन, पैदा करें कभी अपनी ही धुन। बैठ अकेले कभी मीठी यादें गुने, रुपहली रातों में सुनहरे सपने बुने, बेमतलब बात को कबीर की तरह धुने, छोड़ के शोरगुल जमाने का आज सिर्फ अपने दिल की सुने। देखती हूँ आजकल अपना ही अक्स घबरा के आईने में बार बार, देखती हूँ आजकल अपना ही अक्स घबरा के आईने में बार बार, कि अब ज़िंदगी में भरे चेहरों पे एतबार जो नहीं रहा मेरा। जो नहीं थे कभी उसका दावा किया उम्र भर, जो नहीं थे कभी उसका दावा किया उम्र भर, जो हैं आज उससे रूबरू होने से डरते हैं। क्यों कर ली ज़िंदगी आईने की तरह हमने? क्यों कर ली ज़िंदगी आईने की तरह हमने? बाहर से चमकीले, भीतर से अंधेरे की तरह दिखते हैं। आखिर हमाम में सभी तो बेलिबास है, आखिर हमाम में सभी तो बेलिबास हैं। तभी ना कांच के पारदर्शी होने से झिझकते हैं। फिर कांच में तो सब कुछ साफ दिखता है, फिर कांच में तो सब कुछ साफ दिखता है, पर ये कांच पारदर्शी भी कितने दिन टिकता है? यही तजुर्बा रहा ज़िंदगी का मेरी अब, जो ज़्यादा चमकता है वही बिकता है। मज़ा ढलान का,
ये भी सोचिए कि चढ़ाई में कितनी मशक्क़त थी, तब तो नहीं घबराए। आज ढलान के सहज उतार का मज़ा लेने से क्यों डर रहे हो? जब चढ़ाई तुम्हारा अपना इंतखाब थी तो ढलान चुनने से कैसा डर? तो वो भी तुम्हारी उतनी ही है, तो उतरो बिना झिझक, छोड़ दो सहारे, लुढ़कने का मज़ा लो। वक्त है रात ढले चांदनी की चुस्कियाँ लेने का, ख्वाबों की उड़ान को पूरा करने का, पंखों में हवा भरने का, वो सब करने का जो जिम्मेदारियों को निभाने में करने का अरमान रह गया। आजकल शाम को थोड़ी ग्लास में लिए कड़वाहट नज़्मों और शायरी को बुलाकर टमाटर प्याज नमकीन का चिखोना लिए आ बैठती है। कौन? शाम। चीयर्स करने। क्या करें? मीठी लस्सी वाली दोपहर जो तुम्हारे साथ चली गई। उम्र कुछ नहीं, अपने ही साए में सुस्ताने का वक्त है। मिजाज सूफियाना हुआ, सोच बुजुर्गाना हुआ, चेहरों पे बढ़ी लकीरें, सूखी आँखों में नमी आई, जब बालों में सफ़ेदी आई। पूजा स्थलों में ठिकाना हुआ, मन कुछ वीराना हुआ, भ्रमित सी घूमती रही भीड़ में, भले बुरे की अब समझ आई, जब बालों में सफ़ेदी आई। भूलना कुछ ज़्यादा हुआ, याद रखना आधा हुआ, सीखा सबसे मोहब्बत करना, सीखा सबसे मोहब्बत करना, अब चाहतों में कमी आई, जब बालों में सफ़ेदी आई। हसरतों में इजाफ़ा हुआ, अनुभवों में मुनाफा हुआ, कि नफ़रतें जमा ताउम्र दिल में, आज माफ़ करने की कला आई, जब बालों में सफ़ेदी आई। सारे रंग कैद हैं उसके हाथ में, रोज़ एक रंग बिखेर देता है मेरी हयात में। तो कविता यूँ है कि शाम रंग पे मेरे दूजा कोई रंग चढ़ता नहीं, रंग तेरे इश्क का इतना पक्का है कि उतरता नहीं। फेंका जो तूने हरा रंग सुकून का, मैं हरियाली हो गई, डाल दिया जो रंग लाल प्यार का, मैं हो गई मोहब्बत। उड़ेल दिया रंग नीला मेरी झोली में, मैं आसमां हो गई। चमकदार मोर पंखी रंग समेट, मैं हो गई समंदर। रंग बसंती टेसू का जो तूने किया नज़र, मैं जोगन हो गई। गहरी अंधियारी रात के लिए सौगात, मैं हो गई सांवली सलोनी। अब डाल भी दो रंग सफ़ेद की मैं रूहानी हो जाऊं, समेट के सब रंग इस वजूद में सिर्फ कहानी हो जाऊं। बहुत दर्द होता है मोहब्बत को तस्वीर में बदलते देख, बहुत दर्द होता है मोहब्बत को तस्वीर में बदलते देख। तस्वीरों की मुस्कान स्थिर होती है, आंखें निर्विकार। सुबह खामोश, न धड़कन न सांसों का शोर, बस एक बुत की तरह हो जाती है मोहब्बत चंद लम्हों में। कविता यूँ है कि इतिहास के पन्नों में दर्ज वो शख्स कल तक मेरा वर्तमान था। मेरे चेहरे की आब मेरी नज़्मों की जान था, मेरी कलम की स्याही में था मौजूद, था मेरे गुमशुदा अल्फाज में कैद। अचानक जैसे गुब्बारे से हवा निकल जाए, अचानक जैसे कांच की प्लेट हाथ से गिरकर टूट जाए, वैसे ही कोई पंख कतर के ले गया मेरे बाजू से। सीखूंगी चलना फिर नए सिरे से, नहीं लूँगी किसी बैसाखी का अब सहारा। पैर जुदा हो जाएं तन से उतना बुरा नहीं लगता, जितना बैसाखी टूटने से दर्द होता है। कोई राज़दां न रख, ज़ुबां का नहीं किसी से याराना। तो नज़्म है, हर प्यासे को अपना कुआं खुद खोदना है, हर प्यासे को अपना कुआं खुद खोदना है, हर मरते को अपनी सलीब खुद ढोना है। सुबह से जलना है पेट की आग के लिए, रात ढले जिस्म की प्यास में खोना है। अब जब सब कुछ वैसा ही हो रहा है जैसा होना है, तो फिर किस बात का रोना धोना है। जाग जाग कर भाग भाग कर काटी तमाम उम्र, सुकून और चैन से वहाँ अब तो सोना ही सोना है। कांटों की सेज पे बदलता रहा करवटे सदा, कांटों की सेज पे बदलता रहा करवटे सदा। बंदे चढ़ जा फूलों की शैया, अब तो मन माफिक बिछौना है। चलो अब बदलने लिबास बदन का भी, इस देह नश्वर को सिर्फ रूह होना है। कौन कहता है उम्र ढलने के साथ सब कुछ निर्विकार हो जाता है, किसी चीज़ का मन नहीं होता, कुछ करने को मन नहीं होता, लोगों से मिलने की इच्छा नहीं होती, पर वास्तव में ऐसा तो नहीं होता। तो ये नज़्म इस प्रकार है कि कैसे कह दूँ मन निर्विकार हो गया,
कैसे कह दूँ मन निर्विकार हो गया, उम्र के साथ अंदर सब सो गया। अब भी तो ठंडी रातों में गर्म कपड़ों के बिना घूमने को जी करता है। पहले बड़ा निडर था ये दिमाग, अब हर बात पे दिल डरता है। तो क्या सर्द रातों में कंबल ओढ़े पड़ी रहूं? चल सकते हैं हाथ पैर, उम्र का ख्याल कर एक जगह गड़ी रहूं? ढलना है काम उसका, उम्र को तो ढलना होगा, थोड़ा धीमे से ही चलना होगा। बैठ गई सुस्ताने को तो शायद कदम सुस्त हो जाए, चलने के ख्याल से ये दिल दिमाग दुरुस्त हो जाए। झूलों पे बैठ मन बच्चा, नदिया किनारे दिल जवां हो जाए। झूलों पे बैठ मन बच्चा, नदिया किनारे दिल जवां हो जाए। पहाड़ों की शामों में लौट आए मदहोशियाँ, ख्यालों में रूमानियत को तो पलना होगा, थोड़ा धीमे से ही मुझे चलना होगा। मैं ज़मीं पे चलते चलते अब भी आसमां तकती हूँ, गहरी नींदों में सरपट रास्तों पे दौड़ती उतरती हूँ। इस राख के ढेर में दबे शोलों से अब भी कुछ चिराग रोशन हुआ चाहते हैं। मुझे तो अभी जलना होगा, थोड़ा धीमे से ही मुझे चलना होगा।